वाह भतीजे, क्या दिमाग लगाया है। लगता है इसके अंदर का पानी बर्फ का बन गया है। बस इसी की कमी थी। धुलाई धुलाई धुलाई। ओए खोजी सिंह, और यो के उल्टे सीधे नए एक्सपेरिमेंट करता रहे और थारे इस नए नमूने ने पूरे शहर को परेशान कर रखा से। अब तो चिप भी टूट गई मैडम जी। अब इस मुसीबत को रोकने का कोई उपाय नहीं है। उपाय तो बस एक ही है कि मशीन को डिस्ट्रॉय कर दिया जाए, मगर कैसे? आइडिया। धुलाई धुलाई। ओए बचा लो कोई, ओए कोई तो बचा लो। ये लो, ये लो, ये लो और खाओ, ये लो। ओए भतीजे क्या कर रहा है? चाचू बस देखते जाओ। चाचू, चाचू, आप कहाँ चले गए चाचू? ओए भतीजे, भतीजे के रहते चाचा को कुछ हो सकता है क्या?